एक गांव में दो भाई बहन रहते थे। एक का नाम रिंकू था और एक का नाम चिंकी था। रिंकू बहुत धार्मिक था और भगवान को बहुत मानता था, जबकि चिंकी बहुत मेहनती थी। एक बार दोनों ने मिलकर 1 बीघा जमीन खरीदी, जिससे वह बहुत फसल उगाकर अपना घर बनाना चाहते थे। चिंकी तो खेत में बहुत मेहनत करती थी। रिंकू कुछ भी काम नहीं करता था, बल्कि मंदिर में जाकर भगवान से अच्छी फसल के लिए प्रार्थना करता था। इसी तरह समय बीतता गया। कुछ समय बाद खेत की फसल पककर तैयार हो गई, जिसको दोनों ने बाजार जाकर बेच दिया और उनको अच्छा पैसा मिला। घर आकर चिंकी ने रिंकू को कहा कि इस धन का ज़्यादा हिस्सा मुझे मिलेगा, क्योंकि मैंने खेत में ज़्यादा मेहनत की थी। नहीं नहीं, धन का तुमसे ज़्यादा हिस्सा मुझे मिलना चाहिए, क्योंकि मैंने भगवान से इसकी प्रार्थना की, तभी हमको अच्छी फसल प्राप्त हुई है। भगवान के बिना कुछ भी संभव नहीं है। इस बात को आपस में नहीं सुलझा सके तो धन के बंटवारे के लिए दोनों गांव के मुखिया के पास गए। मुखिया ने दोनों की सारी बात सुनकर उन दोनों को एक एक बोरा चावल का दिया, जिसमें कंकड़ मिले हुए थे। कल सुबह तक तुम दोनों को इसमें से चावल और कंकड़ अलग करके लाने हैं। तब मैं निर्णय करूंगा कि इस धन का ज्यादा हिस्सा किसे मिलना चाहिए। चिंकी ने रात भर जागकर चावल और कंकड़ को अलग किया, लेकिन रिंकू चावल की बोरी को लेकर मंदिर में गया और भगवान से चावल में से कंकड़ अलग करने की प्रार्थना करने लगा। अगले दिन सुबह हो जाती है और चिंकी ने जितने चावल साफ किए थे वो ले जाकर मुखिया के पास रख देती है, जिसे देखकर मुखिया खुश हो जाता है और रिंकू बेसी की बेसी बोरी को ले जाकर मुखिया के पास रख देता है। मुखिया ने रिंकू को कहा कि दिखाओ तुमने कितने चावल साफ किए हैं। कि मुझे भगवान पर पूरा भरोसा है कि सारे चावल साफ हो गए होंगे। जब बोरी को खोला गया तो चावल और कंकड़ बेसे के बेसे ही थे। मुखिया ने रिंकू को कहा कि भगवान भी तभी सहायता करते हैं जब तुम मेहनत करते हो। मुखिया ने धन का ज़्यादा हिस्सा चिंकी को दिया। इसके बाद रिंकू भी चिंकी की तरह खेत में मेहनत करने लगा। अब की बार उसकी फसल पहले से भी अच्छी हुई थी। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें कभी भी भगवान के भरोसे नहीं बैठना चाहिए। हमें सफलता प्राप्त करने के लिए मेहनत करनी चाहिए। आपको ये कहानी अच्छी लगी तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। बाय बाय।